माउंट एवरेस्ट दुनिया में सबसे लंबा और विशाल पर्वत है, जो तिब्बत की सीमा के निकट हिमालय में स्थित है। ये 60 लाख वर्ष पहले बना था, जब लॉरेशिया का महाद्वीप टूट गया और भारत एशिया की उत्तर दिशा में बढ़ते हुए उसके साथ जा टकराया। पृथ्वी के भूपटल की दो प्लेटों के बीच का समुद्र तल टूट गया और भारत के उत्तरी किनारे पर फैल गया। इस तरह हिमालय और माउंट एवरेस्ट बने। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई 29,035 फीट है और प्रत्येक साल 1 से 3 इंच बढ़ती